40वां राजीव गांधी ऑल इंडिया अंडर 2020 क्रिकेट लीग चैंपियनशिप अंडर 2023-19 जिसको क्रिकेट फेडरेशन ऑफ इंडिया की जानिब से मुनक्किद किया गया था, जो 22 जनवरी 2023 तक चलाया गया है, जिसमें क्रिकेट फेडरेशन ऑफ इंडिया CFI हैदराबाद के बीच और चला है, जिसमें कामयाबी का सहरा CFI को मिला है। मजीद तफसलात जानते हैं। दीप तो बुझ गया, रोशनी अभी बाकी है। राजीव गांधी जी आप तो भगवान के पास चले गए, लेकिन आपके वादे आज भी बाकी है। उसी यादों का ये टूर्नामेंट चल रहा है। हनुमंत राव जी खेल प्रेमी क्रीड़ा बंधु, जिनके दिल और दिमाग में हमेशा खेल और खिलाड़ी की उज्ज्वल भविष्य के लिए सोचने वाले हुए हनुमंत राव जी। जब आंध्र प्रदेश का विभाजन होने से पहले आंध्र प्रदेश के विजयनगरम डिस्ट्रिक्ट के कोरकोंडा सैनिक स्कूल में जिन्होंने lovely square cut, it is going to be point area. By the time the fielder fields the ball and throws it back to the wicketkeeper, the bat has crossed for one, a single, two runs. So with these two, team today has got 38 for the loss of 2 wickets. 7 to the bowler. Defensively, but then he was beaten off the pitch. Wicketkeeper collects the ball and back to the bowler. Defensive shot towards the point area. There is no single now. There is no single there. Bowled on the leg stand, beautifully swept, but there is a misfield. The mid-wicket fielder has come to collect the ball, and by the time it is thrown back to the wicketkeeper, 2 runs have accrued to the batter's individual score, and 2 runs to the side's total. Our score is 40 for the loss of 2 wickets. For defensive stroke this time around, by the time the fielder runs, collects the ball and throws the ball at the wicketkeeper, the bat is crossed for a quick single. Anna ji, aaiye. Yadav pasand. बच्चे आपका आशीर्वाद रहना यादों को, यादों का रहना जी। भाई भाई। So now 7th of a goal won the 41 for the loss of 2 wickets. हेलो, हम अभिनंदन करते हैं अपने समय के मशहूर वॉलीबॉल खिलाड़ी जिन्होंने तेलंगाना में भारत का गौरव बढ़ाने वाले हमारे भाई धनंजय गौड़ जी आज हमारे बीच पधार चुके हैं। दोस्तों, समुंदर के जहाजों को जो डुबाते हैं उसे तूफान कहते हैं, तूफानों से टकराने वाले को ही धनंजय गौड़ साहब कहते हैं। बहुत बहुत अभिनंदन, आपने आज के हमारे इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ा चुके हैं। Seven overs after 41 for the loss of 2 wickets. साथ ही उनसे बात की 41 रन 2 विकेट खोकर। New sports and Sony TV and is going to do a commentary for Ranji Trophy match
मैं अभिनंदन करता हूँ अफसर यूसुफ भाई, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी है, जिनका बहुत बहुत अभिनंदन है, हार्दिक स्वागत है। साथ ही साथ धनंजय गौर के बाद और एक बड़े वॉलीबॉल के मशहूर खिलाड़ी जिन्हें जय हिंद के नाम से जानते हैं, जैन साहब का बहुत बहुत अभिनंदन है, रिटायर्ड डीएसपी है। So we really appreciate Venkat Lal Paga being with us in the commentary box. Hello, John Saab, SP hai, chhama dijiye, SP ka promotion mile jab humko bataya nahi hai. So over to Venkat Lal Paga for the public commentary. Bhim bhai, zara score bataiye. 46 for the loss of 2 wickets. 9th over goes on. నైన్త్ ఓవర్ 46 ఫర్ 2. మనకి లాల్ బహదూర్ స్టేడియం దగ్గరలోనే హైదరాబాద్ లో నువాయిస్ అంటే ఎగ్జిబిషన్ గ్రౌండ్స్ లో ఎగ్జిబిషన్ జరుగుతుంది. అక్కడ వివిధ ప్రదేశాల నుంచి వచ్చి వాళ్ళ ప్రదర్శన చేస్తుంటారు వాళ్ళ వస్తువులు. కానీ ఈ వైపు నుంచి వెళ్ళే ప్రజలందరూ కూడా ఇక్కడ సిఎఫ్ఐ హైదరాబాద్ జరుగుతున్న మ్యాచ్ చూసి లోపలికి వచ్చి తండోపతండాలుగా మ్యాచ్ చూస్తున్నారు ఇక్కడ. సో ఎగ్జిబిషన్ గ్రౌండ్ కొంచెం కలెక్షన్ కూడా తక్కువగానే ఉంటుంది వాళ్ళ, బికాస్ ఈ ప్లేయర్స్ అందరూ వాళ్ళు ప్రదర్శిస్తున్నారు వాళ్ళకున్న టాలెంట్ మనం తప్పకుండా చెప్పాలి. మన చక్కటి కార్యక్రమానికి ఇచ్చేసి కార్యక్రమానికి వచ్చిన అన్న సంధి శెట్టి జగదీష్ కుమార్ గారికి, పిసిసి వైస్ ప్రెసిడెంట్ జగదీష్ కుమార్ గారికి స్వాగత కుసుమాంజలి తెలియజేస్తాయంతో ప్రస్తుతం ఇండియాలో మనకు తెలిసి న్యూజిలాండ్ టీమ్ ఇండియాతో ఆడుతుంది. రెండు వన్డే మ్యాచ్లు ఆడి రెండు ఓడిపోయారు. కానీ 1969 లో ఇక్కడ ఇండియా వర్సెస్ న్యూజిలాండ్ ఒక టెస్ట్ మ్యాచ్ జరిగింది. ఇండియాకి పటౌడి క్యాప్టెన్ అండ్ వేరం కౌంటన్ న్యూజిలాండ్ క్యాప్టెన్ ఆ మ్యాచ్ నేను చూడడం జరిగింది చాలా చిన్నపిల్లవాడుగా. మన కార్యక్రమానికి వచ్చేసిన రామ్ పల్లి శ్రీనివాస్ గారికి శుభ సందర్భంగా స్వాగత కుసుమాంజలి తెలియజేస్తా ఉన్నాం. వన్ మోర్ బాల్ లెఫ్ట్. మహమ్మద్ ఫరీద్ భాయ్ గోల్నాటా డివిజన్ కే కాంగ్రెస్ నేత, ఆప్కా బహుత్ బహుత్ అభినందన్, హార్దిక్ స్వాగత్ హై ఫరీద్ భాయ్. ఫరీద్ భాయ్, దిల్ సే దువా హమారీ జిందగీ తుమ్హారీ సమర్ జాయ్, తుమ్హారి హర నజర్ మే ప్యార్ నజర్ ఆయే, तुम्हें जिसकी तलाश है फरीद भाई, खुदा करे वो खुद तुम्हारी तलाश में आए, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। So now it's after 48 for the loss of 2 wickets. 48 for the loss of 2 after the completion of 9. So captain, good news. మంచి షార్ట్ కవర్స్ తీసుకో, ఒక పరుగు తీసుకున్నారు, మంచి ఫీల్డింగ్. ది నెక్స్ట్ టైం ఓవర్స్ విల్ సీ సమ్ ఫైర్ వర్క్స్ హ్యాపెనింగ్. ది వాలి మైట్ కమ్ ఇన్ టు ది పిక్చర్ నౌ ఇన్ ది నెక్స్ట్ టైం ఓవర్స్ బికాస్ హైదరాబాద్ గాట్ వికెట్స్ బట్ నాట్ రన్స్ ఆన్ ది బోర్డ్ అండ్ స్కోరర్ ఇస్ యాక్చువల్లీ సీయింగ్ ఐడల్ హియర్ బికాస్ పీపుల్ ఆర్ నాట్ బాదరింగ్ హిమ్. एक शानदार फाइनल मैच समाप्त हो चुका है दोस्तों. सीएफआई ने 40वीं राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट टूर्नामेंट का चैंपियन बन चुका है और रनर्स अप हैदराबाद टीम. हम दो टीमों के खिलाड़ियों को बधाई देते हैं और अभिनंदन करते हैं, आपने बेहतरीन प्रदर्शन किया है. First, back to the bowler of the back foot. No run, no addition to the total of the team. Back to ball again. Now we are having an empty run rate, so therefore nothing to worry. This is left out towards the wicket area. Very well stopped, very well stopped. In the meantime, that has crossed over for 2 runs.
Defensive stroke, ball heads towards the point area or gully area, no addition to the pattern. Ball is back for the bowler. So when they bat down, the score is 43 for the last of the wickets. 43 for the last of the wickets. Now this is the last delivery. Prepare. बढ़िया गेंद अंदर एक टप्पा खाने के बाद कीपर को दस्तर मिला दी थी अपील थी जरूर लेकिन कोई प्रभाव नहीं अंपायर्स पर और इसी के साथ बैक बॉल बैक बॉल के साथ इस ओवर की समाप्ति और फिर भी कंप्लीशन ऑफ सिक्स ओवर स्कोर दो सब चुप 43 रन फॉर द लॉस ऑफ नो विकेट 43 फॉर नो लॉस दी गो फॉर अ सिंगल एंड द स्कोर गोस टू द 44 फॉर नो लॉस बॉलिंग ओवर द विकेट्स इट्स राउंड द विकेट्स अशित जबासन कट्स इट वेरी पावरफुली टुवर्ड्स दी पॉइंट इन द फील्ड ऑफ इज दैट ओनली वन रन इज गिवन दैट्स अ वंडरफुल फीलिंग at the point even it does shadow is the fielder excellent feeling Sutton wants to bowl from the over the wickets it's been pulled it but there's an appeal for the cut beyond by the umpire काम क्या है फोन सिट डाउन वेरी वेल बोल Played that carefully, and they go for a quick single. And the score goes to 45. What is it? The over. Yeah. So the score is 46 for the last of the wicket. The seventh over goal there. Target 120 runs to win. और इस बार खेला इसे सीधा लंबा की ओर देखा होगा किसी दिन में जब क्यों करो खा खाई सीधी दिखी और इसी के साथ केवल एक रन आता हुआ सफाई पर राजीव गांधी अंडर 19 इंटरनेशनल क्रिकेट टूर्नामेंट का ग्रैंड फिनाले सीएफएल वर्सेस हैदराबाद ना हैदराबाद में बताओ से लेकर बैट फर्स्ट सीएफएल टारगेट 121 रन स्कोरिंग इसी के साथ ओवर की समाप्ति और फिर भी कंप्लीशन ऑफ सेवन रन स्कोर गोज अप टू 47 रन 47 फॉर द लास्ट ऑफ द विकेट आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ सेवन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ सेवन ओवर्स एंड स्पेशल थैंक्स टू कस फॉर दिस सेवन सो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ सेवन What a fine batting by these two players. Really, we should appreciate them for the excellent batting. Now, the fire and stoving. Fire and stoving. Branch and charging. You have to get hustle coming in. Yes, you're fine. और इस बार काफी अच्छे लेवल से पकड़ी हुई कितने ही गेंद और इसी तरह टॉप बॉल और इसी के साथ ओवर की समाप्ति एंड ऑफ द ओवर एडी ओवर साफ बॉल स्कोर गोज अप टू मैं अभिनंदन करता हूं फतेह मैदान क्लब के
अध्यक्ष आदरणीय राजशेखर रेड्डी जी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। मैं चक्कर कार्यक्रम फतेह मैदान क्लब अध्यक्ष मान्य श्री राजशेखर रेड्डी गार स्वागत सुस्वागत शशांक है जिस प्रकार से यहां से जीत हासिल करने के लिए चाहिए मात्र तीन रन, केवल तीन रन, लेकिन उछाल जरूर थी। पप्पा खाने के बाद गेंद की तरफ स्थान में जाती थी। सीएफएल लीड थ्री रन से ओवर। Backward to pushes it towards the point area. That's one run. Along with teammates. International, they are that. Runners up, Hyderabad. बहुत बहुत बधाई हो आपको. इंडिविजुअल प्राइजेस है ये कैमरा पे रहा है। और चैंपियंस टीम खिलाड़ी भाइयों, आपको और बहुत दूर जाना है। आपकी जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, आपके इरादों का इम्तिहान अभी बाकी है। अभी तो मुट्ठी भर जमीन माफी है दोस्तों, और आगे और सारा आसमान बाकी है। आपको इंटरनेशनल प्लेयर बनना है, देश का नाम बढ़ाना है। आपको बहुत बहुत बधाई हो। विनर साहब
CFI, Cricket Federation of India. Congratulations to 18 international tournament. अंदर केंद्र को चंडे सीएफआई कप्तान को बहुत बहुत बधाई हो, खिलाड़ियों को बहुत बहुत बधाई हो। पीछे जाइए, ये जो है इधर आइए, इधर आ जाओ सेंटर। कप्तान को बहुत बहुत बधाई हो, जिंदगी से नजर मिलाओ तो सही, कप्तान जिंदगी से नजर मिलाओ तो सही, जीत के बाद मुस्कुराओ तो सही। आपको बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत अभिनंदन है। हनुमंत राव जी के कर कमलों द्वारा और क्रिकेट के हमारे महान हस्ती पूर्व सेक्रेटरी HCA हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन शेष नारायण जी आशीर्वाद दे रहे हैं हमारे सभी खिलाड़ी को। सर आप Right, congratulations for winners. CFI team, बहुत बहुत बधाई हो आपको। India Sports Minister Sri Lankan Rizwan ji, please come onto the stage. मेरा नाम ऋषिकेत, मैं इधर ही इधर से हूँ हैदराबाद से। हमारे देश के पास आए, हाँ नहीं नहीं इंडिया से, और सभी खिलाड़ियों से जितने भी उपस्थित हैं। हमारे लड़कों ने बहुत अच्छा खेला, तो मतलब हमने सबने डिस्ट्रीब्यूशन करा, सबने अच्छा करा, तो इसलिए हम जीते आज का मैच। कितने रन से जीते? हम विकेट से जीते हैं, हाँ सभी टीमें 6 विकेट से जीते। चैंपियनशिप में भाग लिया, बहुत बहुत अच्छा लगा हमारे को, सबने बहुत अच्छा करा, तो फिर ये उनकी वजह से हम पूरा टूर्नामेंट जीते। पुरस्कार वितरण कार्यक्रम, हम एक मैच हारे थे, बाकी के 5 मैच जीते। हार्दिक स्वागत करता हूँ। सारी चीजें बहुत अच्छी थी, खाना वाना सब बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा टूर्नामेंट था। नहीं नहीं सब बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा टूर्नामेंट। मैं 230 रन मारा, 5 मैच टोटल 230 जी। बहुत अच्छा लगा, अच्छा टूर्नामेंट था, अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, अच्छा किया। कैप्टन साहब आप कैसा लगे आपके सामने? नहीं नहीं बहुत अच्छी कैप्टनसी हुई है, बहुत अच्छा टीम वर्क, सबने अच्छा करा, अच्छा खेले पूरे, अच्छा किया। मेरा नाम सलमान अहमद है, मैं यही रहता हूँ खैरताबाद हैदराबाद। मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत मजा आया, बहुत इंजॉय करा। लास्ट मैच हम इनसे हार गए थे, तो कल की जो लास्ट नाइट थी मेरे को पूरी रात नींद नहीं आई, मेरे साथ मेरे रूम पार्टनर है, तो आज जीत गए तो होपफुली बहुत खुश है। मैंने इस मैच में 2 विकेट लिए, सेमीफाइनल में 3 विकेट लिए, 5 विकेट नहीं, टूर्नामेंट में टोटल मैंने 8 विकेट लिए। कैसा लगा? मेरे को बहुत अच्छा लगा, पहली बार खेल रहा हूँ, बहुत मजा आया। कैप्टन बहुत अच्छे हैं हमारे, सबको लेके चलने वाले हैं, और सारे लड़के अच्छे लग के खेले तो हम जीते। मेरा नाम नीतीश रेड्डी है। कैसा लगा टीम आपको? ये तो बहुत अच्छा लगा इधर टूर्नामेंट रात में आके, ये दूसरा मैच है हमारा, आज 2 मैच खेले हम लोग, और ये दूसरा मैच अंडर लाइट्स खेलना सबके लिए इतना इजी नहीं है, सब लोग नहीं खेलते हैं लाइट्स के अंदर। ये टूर्नामेंट ऐसा चांस है हम लोग को लाइट्स के अंदर खेलने के लिए, और बहुत अच्छा लग रहा है, आज जीते हम लोग, तो जो भी है कैप्टन की वजह से जीते हम लोग, ऋषिकेश सिसोदिया के वजह से, उनका कैप्टनसी के वजह से जीते आज हम लोग। सही तस्करी जी, मैच कैसा लगा? मैच अच्छा था, बहुत अच्छा फाइनल्स था, मतलब बहुत रोमांचक सेमीफाइनल्स और फाइनल्स था, एकदम नेल बाइटिंग, विकेट इतना सपोर्टिव नहीं था, और बहुत टर्नर था एंड अनइवन था, बट
अच्छा फाइट किए पूरे लाइक बैट्समैन, खासकर बैट्समैन का बहुत टेस्ट था यहाँ पे, वेरी चैलेंजिंग विकेट पे खेलना और मैच निकालना, 120 भी 160 170 दिख रहा था इसी विकेट पे। फिर हमारे कैप्टन ने सबको बैक किया और बोला कि मतलब प्लान कैसा करना है स्ट्रेटेजिकल वाइज, पूरा अपने को कैसा डिवाइड करके कैसा अपने को रन मारना है। और जब सिक्स ओवर्स में अपने को जब रन रेट 8 कन चले गया था तो माइंड सेट बना के आए थे कि अटैक करना है, ये दो ओवर में जितने रन बटोरना है बटोरना है, ये ओवर में रिस्की था, कैलकुलेटेड रिस्क था, बट कैलकुलेटेड रिस्क फ्रूटफुल था और जीत गए हम लोग आज। सात विकेट से जीते हम लोग। विघ्नेश रेड्डी, बस बहुत ऐसा लास्ट में टेंशन आके और थ्रिलिंग मैच था बहुत, थोड़ा तेज बोला जी, पर सबसे लाइफ में बेस्ट मैच था। क्या बात है। लास्ट 40 इयर्स से अंडर 19 हैदराबाद में राजीव गांधी इंटरनेशनल 2020 टूर्नामेंट कर रहा हूँ, अंडर 19 हैदराबाद में करता हूँ, अंडर 17 चेन्नई में करता हूँ और अंडर 14 हरियाणा पंचकुला में करता हूँ। ये बड़ी खुशी की बात है, हर स्टेट से लोग आते हैं, एंजॉय करते हैं, इसका एक ही सोच है, गरीब आदमी भी खेल सकता, टैलेंट किसी का बाप का जागी नहीं, अपन मौका देना है। उसी की वजह से आज मोहम्मद सिराज इंडिया को खेल रहा, हनुमान विहारी खेल रहा और श्रीलंका में भी हमारे 14 के साथ विकेट कीपर है, बांग्लादेश वाले भी यहाँ पर हमारे पास खेलने के बाद वो भी बांग्लादेश के टीम में खेल रहे। इसके साथ ही साथ हम एक सोच है, भारत जोड़ो क्रिकेटर 2020 टूर्नामेंट, क्यों मतलब राहुल गांधी देश भर में कन्याकुमारी से कश्मीर तक फिरे और उनकी बात क्या है, दोस्ती रखना, जो एक दूसरे को प्यार करने की बात है, वैसी प्रियंका गांधी हाथ से हाथ जोड़ो अभियान कर रही है, ये पूरा इसके वजह से भी मैं भारत जोड़ो क्रिकेट टूर्नामेंट 2020 मार्च में एंडिंग में करने वाला हूँ। इससे एक संदेश जाएगा, एक आदमी दूसरे आदमी से प्यार करना और मोहब्बत भी बढ़ती, दूसरे कंट्री वाले भी आ रहे हैं उससे दोस्ती बढ़ेंगी, ये दोस्ती का काम है। जो राजीव गांधी सद्भावना बोले, आज भारत जोड़ो बोल रहे, उनकी बेटी क्या बोल रही, हाथ से हाथ जोड़ो अभियान, मतलब नीचे वाले को ऊपर लाना, ये उनका सोच है। हर जगह लोगों को ये प्यार मिलना चाहिए, लोग विदेश पैदा कर रहे, एक दूसरे से लड़ाई लगाने को देख रहे, हिंदू देश बनाना चाहते हैं, मगर इस देश में हिंदू मुसलमान सिख ईसाई एक है, देश की आजादी में सभी लोग लड़े हैं, तो उनसे जो भी हिंदुस्तान में हर मोहब्बत करना, हर मजहब का कदर करना, ये उसके वजह से मैं भारत जो क्रिकेट 2020 कार्यक्रम करने वाला हूँ, इससे एक मैसेज भी जाएगा। कल तक मैं राजीव गांधी का करा, जो राहुल गांधी भी इतना मेहनत कर रहा, कन्याकुमारी से कश्मीर तक 3,750 किलोमीटर चलने वाला कोई नहीं है, ये संदेश देश भर में जाने के वास्ते भारत जोड़ो क्रिकेट 2020 टूर्नामेंट करने वाला हूँ। ये IPL फर्स्ट से स्टार्ट होता है, उससे पहले मैं करने वाला हूँ, हर स्टेट से आएंगे, इवन बाहर के मुमालिक से स्टेट भी आएंगे, श्रीलंका मलेशिया बांग्लादेश, प्रीवियस हमारा तरीका था पाकिस्तान वाले भी आके खेलते थे, मगर हमारा जो फ्रेंडशिप जो इतफाक आया उसी से नहीं बुला रहे, मगर मैं चाहता हूँ ये भारत जोड़ो क्रिकेट टूर्नामेंट एक अच्छा मैसेज जाएगा नौजवानों में और दोस्ती बढ़ेगी, प्यार बढ़ेगा बोलने का काम कर रहा हूँ। राजीव गांधी इंटरनेशनल अंडर 19 क्रिकेट टूर्नामेंट के कर्ता धर्ता, जिन्होंने राजीव गांधी जो सपना देखा था और उनके सपनों को पूरा करने के लिए एक मकसद लेके उन्होंने टूर्नामेंट आयोजन किया कि क्रिकेट पैसे वालों का खेल है, लेकिन उन्होंने ये साबित कर दिया है क्रिकेट गरीब लोगों का भी खेल हो सकता है, इसीलिए उन्होंने CFI फॉर्म करके गरीब बच्चों को इधर CFI में लाकर इंडिया के लिए देकर हिंदुस्तान के तिरंगे को फहराने में हनुमंतराव साहब का बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने ऑटो रिक्शा ड्राइवर हैदराबाद के
गरीब परिवार से है, वो मोहम्मद सिराज जैसे खिलाड़ी को आज देश के लिए दिया है और मोहम्मद सिराज ने ये साबित कर दिया है कि गरीब परिवार का बच्चा भी हिंदुस्तान के 140 करोड़ जनता का गौरव बढ़ा सकता है और तिरंगे को फहरा सकता है। हाल ही में आपने देखा है श्रीलंका और न्यूजीलैंड के साथ जो मैच हुआ, मोहम्मद सिराज ने मैच जिताकर हमारे देश की भाईचारा की एकता की उन्होंने साबित कर दिया। ये हनुमंत राव के साहब का उनके पक्ष में जाता है। कहते हैं हनुमंत राव जी राजीव गांधी के याद में शानदार टूर्नामेंट किया है, वो असली कांग्रेसी है, 24 कैरेट का सोना है, भगवान का दिया हुआ वरदान है, हनुमंत राव हमारे लिए गोल्ड मेडल है। मुसीबतों में भी शरीफों की शराफत में कोई कमी नहीं होती, मुसीबतों में भी शरीफों की शराफत में कोई कमी नहीं होती, करो सोने के सौ टुकड़े, सोने की कीमत में कोई कमी नहीं होती। ये वो सोना है हनुमंत राव, कांग्रेस का असली कांग्रेस का सोना है। हनुमंत राव जी के शख्सियत के बारे में आप क्या जानते हो दोस्तों? जब वो कब्रिस्तान से गुजरते हैं तो मुर्दे भी उठ के कहते हैं जय कांग्रेस, जय जय कांग्रेस, हनुमंत अन्ना जिंदाबाद। और अनजान की फिक्र तो आवारे कुत्तों को होती है दोस्तों, अनजान हनुमंत अन्ना तो असली कांग्रेसी है, जहां पर रिस्क होती है वही हनुमंत राव की एंट्री फिक्स होती है। आज कौन जीते? आज आज का मैच फाइनल मैच समाप्त हुआ है जिसमें क्रिकेट फेडरेशन ऑफ इंडिया जिसके चेयरमैन हनुमंत अन्ना जी है उनका टीम आज नंबर वन पर आया है, विनर बना है, चैंपियन बना है और दूसरा स्थान गया है हैदराबाद को। हैदराबाद को और CFI को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं, हैदराबाद के सभी जनता की ओर से उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन दिया और क्रिकेट को चार चांद लगाया है। मैं सभी मीडिया मित्रों का, सभी प्रिंट मीडिया दोस्तों का मैं हार्दिक आभार प्रकट करता हूं, धन्यवाद अर्पित करता हूं। और खासकर हाईटेक टीवी जिन्होंने लगातार चार दिन से इस टूर्नामेंट को सक्सेस बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है, मैं हाईटेक टीवी के सभी मैनेजमेंट को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं और उनसे विनती करता हूं कि वो हमको क्रिकेट को कभी मत भूले। मैं आप बार बार विनती करता हूँ हाईटेक टीवी से, अक्सर लोग कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, अक्सर लोग कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लेकिन मेरा दिल ये महसूस किया है दोस्तों अगर मिलते रहेंगे तो जिंदा रहेंगे। लास्ट 40 ईयर से अंडर 19 हैदराबाद में राजीव गांधी इंटरनेशनल 2020 टूर्नामेंट कर रहा हूँ, अंडर 19 हैदराबाद में करता हूँ, अंडर 17 चेन्नई में करता हूँ और अंडर 14 हरियाणा पंचकुला में करता हूँ। ये बड़ी खुशी की बात है, हर स्टेट से लोग आते हैं, एंजॉय करते हैं। इसका एक ही सोच है, गरीब आदमी भी खेल सकता, टैलेंट किसी का बाप का जागी नहीं, अपन मौका देना है। उसी की वजह से आज मोहम्मद सिराज इंडिया को खेल रहा, हनुमान विहारी खेल रहा और श्रीलंका में भी हमारे 14 के साथ विकेट कीपर है, बांग्लादेश वाले भी यहाँ पर हमारे पास खेलने के बाद वो भी बांग्लादेश के टीम में खेल रहे। इसके साथ ही साथ हम एक सोच है, भारत जोड़ो क्रिकेट 2020 टूर्नामेंट के मध्य राहुल गांधी देश भर में कन्याकुमारी से कश्मीर तक फिरे और उनकी बात क्या है, दोस्ती रखना, जो एक दूसरे को प्यार करने की बात है, वैसे प्रियंका गांधी हाथ से हाथ जोड़ो अभियान कर रहे हैं। ये पूरा इसके वजह से भी मैं भारत जोड़ो क्रिकेट टूर्नामेंट 2020 मार्च में एंडिंग में करने वाला हूँ। इससे एक संदेश जाएगा, एक आदमी दूसरे आदमी से प्यार करना और मोहब्बत भी बढ़ती, दूसरे कंट्री वाले भी आ रहे हैं उससे दोस्ती बढ़ेंगी। ये दोस्ती का काम है, जो राजीव गांधी सद्भावना बोले आज भारत जोड़ो बोल रहे, उनकी बेटी क्या बोल रही, हाथ से हाथ जोड़ो अभियान, मतलब नीचे वाले को ऊपर लाना, ये उनका सोच है। हर जगह इन लोगों को ये प्यार मिलना चाहिए, लोग विदेश पर आकर एक दूसरे से लड़ाई लगाने को देख रहे, हिंदू देश बनाना चाहते हैं, मगर इस देश में हिंदू मुसलमान सिख ईसाई एक है, देश की आजादी में सभी लोग लड़े हैं।
तो उनसे जो भी हिंदुस्तान में हर वो मत करना, हर मजहब का कदर करना, ये उसके वजह से मैं भारत जो क्रिकेट 1920 कार्यक्रम करने वाला हूँ, इससे एक मैसेज भी जाएगा। कल तक मैं राजीव गांधी का कर रहा, जो राहुल गांधी भी इतना मेहनत कर रहा, कन्याकुमारी से कश्मीर तक 3,750 किलोमीटर चलने वाला कोई नहीं है, ये संदेश देश भर में जाने के वास्ते भारत जोड़ो क्रिकेट 1920 टूर्नामेंट करने वाला हूँ। ये आईपीएल फर्स्ट से स्टार्ट होता है, उससे पहले मैं करने वाला हूँ। हर स्टेट से आएंगे, इवन बाहर के मुमालिक से स्टेट भी आएंगे, श्रीलंका, मलेशिया, बांग्लादेश, प्रीवियस हमारा तरीका था पाकिस्तान वाले भी आके खेलते थे, मगर हमारा जो फ्रेंडशिप जो इतफाक आया उसी से नहीं बुला रहे, मगर मैं चाहता हूँ ये भारत जोड़ो क्रिकेट टूर्नामेंट एक अच्छा मैसेज जाएगा नौजवानों में और दोस्ती बढ़ेंगी, प्यार बढ़ेगा बोलने का काम कर रहा हूँ। थैंक यू। राजीव गांधी इंटरनेशनल अंडर 19 क्रिकेट टूर्नामेंट के कर्ता धर्ता, जिन्होंने राजीव गांधी जो सपना देखा था और उनके सपनों को पूरा करने के लिए एक मकसद लेके उन्होंने टूर्नामेंट आयोजन किया कि क्रिकेट पैसे वालों का खेल है, लेकिन उन्होंने ये साबित कर दिया है क्रिकेट गरीब लोगों का भी खेल हो सकता है। इसीलिए उन्होंने CFI फॉर्म करके गरीब बच्चों को इधर CFI में लाकर इंडिया के लिए देकर हिंदुस्तान के तिरंगे को फहराने में हनुमंत राव साहब का बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने ऑटो रिक्शा ड्राइवर हैदराबाद के गरीब परिवार से है, वो मोहम्मद सिराज जैसे खिलाड़ी को आज देश के लिए दिया है और मोहम्मद सिराज ने ये साबित कर दिया है कि गरीब परिवार का बच्चा भी हिंदुस्तान के 140 करोड़ जनता का गौरव बढ़ा सकता है और तिरंगे को फहरा सकता है। हाल ही में आपने देखा है श्रीलंका और न्यूजीलैंड के साथ जो मैच हुआ, मोहम्मद सिराज ने मैच जिताकर हमारे देश की भाईचारा की एकता की उन्होंने साबित कर दिया, ये हनुमंत राव के साहब का उनके पक्ष में जाता है। कहते हैं हनुमंत राव जी राजीव गांधी के याद में शानदार टूर्नामेंट किया है, वो असली कांग्रेसी है, 24 कैरेट का सोना है, भगवान का दिया हुआ वरदान है, हनुमंत राव हमारे लिए गोल्ड मेडल है। मुसीबतों में भी शरीफों की शराफत में कोई कमी नहीं होती, मुसीबतों में भी शरीफों की शराफत में कोई कमी नहीं होती, करो सोने के 100 टुकड़े सोने की कीमत में कोई कमी नहीं होती। ये वो सोना है हनुमंत राव, कांग्रेस का असली कांग्रेस का सोना है। हनुमंत राव जी के शख्सियत के बारे में आप क्या जानते हो दोस्तों? जब वो कब्रिस्तान से गुजरते हैं तो मुर्दे भी उठ के कहते हैं जय कांग्रेस, जय जय कांग्रेस, हनुमंत अन्ना जिंदाबाद। और अनजान की फिक्र तो आवारे कुत्तों को होती है दोस्तों, हनुमंत अन्ना तो असली कांग्रेसी है, जहां पर रिस्क होती है वही हनुमंत राव की एंट्री फिक्स होती है। आज कौन जीते? आज का मैच फाइनल मैच समाप्त हुआ है जिसमें क्रिकेट फेडरेशन ऑफ इंडिया जिसके चेयरमैन हनुमंत अन्ना जी है उनका टीम आज नंबर 1 पर आया है, विनर बना है, चैंपियन बना है और दूसरा स्थान गया है हैदराबाद को। हैदराबाद को और CFI को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं, हैदराबाद के सभी जनता की ओर से उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन दिया और क्रिकेट को 4 चांद लगाया है। मैं सभी मीडिया मित्रों का, सभी प्रिंट मीडिया दोस्तों का मैं हार्दिक आभार प्रकट करता हूं, धन्यवाद अर्पित करता हूं, और खासकर हाईटेक टीवी जिन्होंने लगातार 4 दिन से इस टूर्नामेंट को सक्सेस बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। मैं हाईटेक टीवी के सभी मैनेजमेंट को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं और उनसे विनती करता हूं कि वो हमको क्रिकेट को कभी मत भूले। मैं आप बार बार विनती करता हूँ हाईटेक टीवी से, अक्सर लोग कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, अक्सर लोग कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लेकिन मेरा दिल ये महसूस किया है दोस्तों अगर मिलते रहेंगे तो जिंदा रहेंगे। थैंक यू।